हेलो फ्रेंड्स, माई सेल्फ डॉक्टर दिव्या। आज हम देखने वाले सिम्टम्स ऑफ अस्थमा। ये कुछ 5 कॉमन सिम्टम्स है जो पेशेंट में दिखाई देते हैं। पहला है चेस्ट टाइटनेस, मतलब सीने में जकड़न। दूसरा है शॉर्टनेस ऑफ ब्रीथ। तीसरा है कफिंग यानी कि खांसी। अगर आप ठंडी हवा के संपर्क में आए तो आपके सिम्टम्स एग्रीवेट होते हैं। चौथा है रैपिड ब्रीथिंग यानी कि तेजी से सांस लेना। पांचवा है व्हीजिंग साउंड। जब आप सांस बाहर की तरफ छोड़ते हैं तब आपको ये साउंड सुनाई देता है। थैंक यू सो मच। फॉलो फॉर मोर।